বিহারে ভোট চলছে প্রথম দফার আর এই প্রথম দফার ভোটেই ব্যাপক উত্তেজনা বিহারের উপমুখ্যমন্ত্রীর ওপর হামলার অভিযোগ গাড়ির ওপরে হামলার অভিযোগ আর জেডির বিরুদ্ধে অভিযোগ উপমুখ্যমন্ত্রীর কনভয় হামলা অন্যতম উপমুখ্যমন্ত্রী বিজয় কুমার সিনহা লখি সারায়ে দেখুন সেই ছবি দেখুন বিজয় সিনহা জিত রা হ্যাঁ বিজয় সিনহা তিনি বলছেন তিনি জিতছেন আর তাই আরমারের সঙ্গে দেখে সব জেলা প্রশাসন ছে শিকায় চার সো পাঁচ চার সো ছোপি পোলিং এজেন্ট ব্যাটনে নেই कि समर्थक के द्वारा ऐसा किया जा रहा है जिसके बाद एस पी यहाँ पे पहुंचे थे और पूरे मामले की जांच की है और एस पी ने इस तरह की घटना से इंकार किया बोला कि जो लोग भी है आते बैठे हैं बीजेपी कार्यकर्ता के लोग आते बैठे हैं लेकिन बीजेपी के लोग जैसा की मुख्यमंत्री का आरोप है इतना डरे थे कि उनको पोलिंग एजेंट यहाँ पे बैठना नहीं चाह रहे थे और डिप्टी सीएम खुद इस मामले को लेकर गाँव पहुंचे और जैसे ही गाँव पहुंचे तो इनके काफिले पे गाँव के लोगों ने हमला कर दिया और जमकर बवाल काटा है तो आरजेडी ने क्या बोल रहा है देखिए आरजेडी के किसी खास लोगों पे इनका आरोप नहीं है लेकिन okay. इनका जो कहना है कि आरजेडी समर्थक है इस गांव में जाति विशेष के लोग जो कि आरजेडी के समर्थक है उन्हीं के समर्थकों के द्वारा ऐसा किया गया ओके शुक्रिया ये गुंडा राजद का गुंडा है और सत्ता में आए बिना इसके गुंडे देख लीजिए कि बिहार के उप मुख्यमंत्री को बाहर जाने के लिए किस तरह से विरोध प्रदर्शन कर रहा है बुध पर मेरे पोलिंग एजेंट को सुबह में ही साढ़े छह बजे लौटा दिया धमकी देके वोटर को निकलने नहीं दे रहा गाड़ी पर पथराव किया है चप्पल फेंका है जूता फेंका है इस तरह के गुंडा राज और यहाँ का एसपी इतना कायर कमजोर है आके कहता कि शांतिपूर्ण मतदान हो रहा है धिक्कार है इसे प्रशासन को कोई भी घटना घटित होगा इसी गांव में आके हम बैठेंगे अनशन करेंगे एसपी दिखे पुलिस सुपर के विरुद्धे ओभिजोग करलेन बिहार के मुख्यमंत्री गोबर जूतो समस्त कितु छोड़ा হয়েছে বলে लखीसराय विजय कुमार सिन्हा कांवय हमला आरजेडी के विरुद्धे বিজয় সিনহা দাবি করছেন তিনি জিতছেন বিক্ষোভের মুখে পড়েও তিনি দাবি করছেন তিনি জিতছেন আর তারপরে এই বিজেপি আর জেডি তরজা তুঙ্গে অন্যতম উপমুখ্যমন্ত্রী বিজয় সিনহা তাঁর কনভয় হামলা কনভয় লক্ষ্য করে পাথর ছোড়ারও অভিযোগ जीत रहा है जीत रहा है विजय सिन्हा जीत रहा है